नमस्कार दोस्तों। आज की मैं इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपना ख़राब मेमोरी कार्ड सिर्फ 2 मिनटों में ठीक कैसे करें। चाहे वो किसी भी वजह से ख़राब क्यों ना हुआ हो, आप उसे 2 मिनटों में ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले एक थोड़ा सा पेट्रोल लीजिए और फिर अपने मेमोरी कार्ड की जो तांबे की पिन होती है उसको किसी ब्रश के साथ रगड़िए। थो 2-3 मिनट रगड़िए और फिर उसे कपड़े से साफ़ कर दीजिए। और फिर जो है अपने मेमोरी कार्ड को कार्ड रीडर या पेन ड्राइव के कार्ड रीडर के द्वारा अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर लीजिए। आप लैपटॉप में भी कनेक्ट कर सकते हैं। और फिर आप अपने फ़ोटोज़, वीडियो, म्यूज़िक का एक बैकअप बना लें और फिर जो है उसे एक बार रीसेट मार लें और फिर अपने फ़ोन में लगाएँ और फिर ये बिल्कुल जैसा पहले न्यू चलता था वैसे ही चलेगा। इस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक भी ज़रूर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।